वाइल्ड बर्ड्स के भी लास्ट पूरा फुल वीडियो अच्छे अपन देखो। हे गाइस, वेलकम टू आवर चैनल सुनील मेमोरेबल ब्लॉग। तो गाइस आज आ गोटे डिफरेंट ब्लॉग रे स्वागत। जोटा कि आमर वाइल्ड बर्ड आपण मानकु आज देखेबी। जंगल भितर आमर जो छोट कुनी कुनी चढ़ई अच्छी छोट छोट से छोटू गोटे पूर्व भिडियोटे देते आपण भल भल पावा देते एवं आपण बहुत सारा देखी मो व्यूअर्स माने भल पावा देते। तो यही चढ़ईटा को आमर बिलेई खाईदेला कारण आम घर कांथरे से बसा कर चढ़ला। तो आज वाइल्ड भितर मो बैक साइड अच्छी वाइल्ड आमर से वाइल्ड भितर से तार बसा कर कुनी कुनी छुआ दे फास्ट अंडा आसिक बोधे खाଇବା दूसरे छुआ को फास्ट अंडा देला। तापर मुझे जो आसली माँ माँ चढ़ई को देखी पार तो छुआ देला से डेली खाଇବା नहीं आणला। तो तापर मुझे देखी आपको देखेबी खाଇବା देला बेलू फुल मु कवरेज करदेली। एक्चुअली घास राखिरे कौन अच्छे क्या ये सब घास छोट छोट घास नहीं कि सी पुणी गुड़ाक भी छुआ मान से खावा से कौन प्रोटीन फोटीन थी बोधे नटी भर कुकुड़ भी पलि आसले ब्लैक डॉग। तो आपण मानक मोर गोटे रिक्वेस्ट जो मैंने मो चैनल नुआ चैनल को सब्सक्राइब करूँ आउ जो मैंने ऑलरेडी मो चैनल जोड़ी होगी मो सांगे अच्छा से चैनल को लाइक करूँ। लाइक कले कौन होना मोटिवेशन पड़ो आ चेंज हो कि मो व्यूअर्स मैंने मत के भल पाँच आगू आहरी मुझे डिफरेंट डिफरेंट बढ़िया बढ़िया वीडियो देवी। तो आपन को ये वीडियो देखी केमती लगुच आप मत कमेंट कर कहतु। छोट मिनी चढ़ई आपन को एमती लगुच देखापी है। तो नुआ भिजिट कर मो भाई बंधु एवं मो व्यूअर्स माने सब्सक्राइब करूँ आउ जो मैंने ऑलरेडी मो चैनल अच्छा गोटे गोटे लाइक करूँ। तो आम बर्तमान से मुझे एक्चुअली मु तो से जगार थिला बेले कौन हो मुझे से गली माँ जदि भी थी बसा भितर से तार उड़ी पलाऊँ तो आम देखिपारे। तो मु दूर जाकि कैमेरा देखेबी आम सुट करवा सी केमती कौन खाଇବା छुआ मान आणुची कौ भाया खाଇବା आणुची केमती कौन प्रोसेसिंग तार टोटाल डिटेल्स आम ए भिडियो देखा भिडियो देखा। आपण मैंने जहाँ एति आशीर्वाद और भल पाइबा आमर आपण मानकर अच्छी बोली मुझे जगार अच्छी। तो आपमती भल पाइबा आशीर्वाद दे था आगू आगे भी फॉर मोर अपडेट्स सब्सक्राइब आवर चैनल एंड लाइक एंड कमेंट प्लीज। तो आपण मैंने किसी मतामत देवाई चाहते वीडियो तले कमेंट करूँ ओके। आ कौ टाइप वीडियो देखापी जो कहे मुझे सियोर डेफिनेटली देवी कोशिश करी कौ टाइम वीडियो देखापी आप थे कहीकि तो देखूँ तापर दे पारे आप कहे ओके। वर्षा आसला घड़घड़ी भी मारुचे आपन को शुभुथी बोधे घड़घड़ी खड़खड़ शुभुची। बर्तमान से जो गछ अच्छी साइड को जा साइड पटे से तार छुआ दे वाइल्ड बार्ड बेबी वाइल्ड मिनी बार्ड बेबी जंगल छोट चढ़ई छुआ आम देखिया ता ना तो मु कौन जानी चढ़ई ना आपण मैंने जदि किए से चढ़ई ना जानी आपण मैंने कमेंट मतामत दिंतु तले कमेंट करूँ जे चढ़ई ना कौन है। तो चल देखा केतटा छुआ दे केमती कौन दे पर उठनी हाल्का हाल्का जस्ट उठी ब्लाक ब्लाक कलर देखा छुआर आप देखिए कमेंट करूँ कौन। चलो मुझे आपन को देखा को नेबी से भितर को आपन बर्तमान देखिए ओके। नटी एत जोर हो सबको आड़े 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 माने केते देखो तो घंत नटी तोरा आड़े आड़े भी पशिया पड़ो पूरा तापर जाकि देखेबी ओके। आपन देखते मुझे चुप चुप सब पड़ो चुप न गले कौन हो ना से देखिले उड़ी गले किसी लाभ होगा। तो फस फस सब देखा था कौन हो आपन देखता यहाँ सब कि गछ आप कमेंट करूँ। जंगल सारू देखते के सुंदर है पत्र गुड़ा।